जो प्राइस हमने रखा है वो सिर्फ और सिर्फ 999 रुपये। सिर्फ इसका प्राइस रखा है 9.5 इंच की प्लेट का माइक्रोवेव की, ठीक है ना, कोरियन प्लेट 9.5 इंच की 999 999 रुपये, ठीक है ना। इसके बाद हम आ जाते हैं आपके 10.5 की, 10.5 की है ये, इससे बड़ी है। इसका प्राइस हमने रखा है 1199 1199 रुपये। ये इससे बड़ी है, ये आप देख सकते हैं 1199 रुपये की है 10.5 इंच वाली प्लेट। ये आप देख सकते हैं, ये आपके सामने आपको नज़र आ रही होगी। मेंची टेप से आपको पेमाइश भी करवा चुका हूँ, ठीक है ना। इसके बाद हम आ जाते हैं इससे बड़े साइज़ पे।